अगर आप MX प्लेयर यूज़ करते हो तो कभी ना कभी आपने ये प्रॉब्लम ज़रूर फेस किया होगा। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है इस वीडियो में जाने। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है टेक फैरो में। मेरा नाम फैरो हुआ। आज हम आपके साथ एक कॉमन प्रॉब्लम के साथ हैं। अब ये ना हो कि आप अपने फ़ोन को बजा बजा कर कुछ सुनने की कोशिश करें, क्योंकि आज हम आपको साउंड कैसे ठीक करेंगे ये बताएंगे। वैसे तो इसके रिगार्डिंग ढेर सारी वीडियोस यूट्यूब पे अवेलेबल है, लेकिन जिसमें एक सोल्यूशन ऐसा होगा जो कि 90% लोगों के साथ कॉमन है। मैं आपके साथ 6 बेस्ट सोल्यूशन शेयर करूंगा, जिसमें एक सोल्यूशन ऐसा होगा जो कि 90% लोगों के साथ कॉमन होता है। वो पार्ट मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। सोल्यूशन नंबर 1, चेक बेसिक सेटिंग्स। जब भी आप MX प्लेयर का यूज़ करते हो और साउंड नहीं आता, सबसे पहले आपको अपने डिवाइस की बेसिक सेटिंग्स को चेक करना चाहिए। वॉल्यूम लेवल सही से सेट है या नहीं ये वेरीफाई करें, और याद रहे फ़ोन साइलेंट मोड पर तो नहीं है। सोल्यूशन नंबर 2, ऑडियो ट्रैक सिलेक्शन। अगर आप डुअल ऑडियो कंटेंट देख रहे हो तो हो सकता है कि रॉन्ग ऑडियो ट्रैक सेलेक्ट हो गया हो। ये प्रॉब्लम उसी तरह हुई जैसे मानो कि फिल्म के कैरेक्टर भी कंफ्यूज हो जाते हैं और डिसाइड नहीं कर पाते कि डायलॉग हिंदी में बोलना है या फिर इंग्लिश में। मैं क्या सोच रहा था। सोल्यूशन नंबर 3, कोडेक सपोर्ट। कुछ वीडियोस अनसपोर्टेड ऑडियो कोडेक्स का यूज़ करती हैं, जिसकी वजह से साउंड नहीं आती। MX प्लेयर की सेटिंग में जाकर HW डिकोडर या फिर SW डिकोडर सेलेक्ट करके देखें, ये कभी कभी इश्यू सॉल्व कर देती है। अगर इससे भी प्रॉब्लम्स नहीं जाती तो 90% लोगों का जिस सोल्यूशन से फ़ायदा हुआ है वो ये है। आपको डिस्क्रिप्शन में एक फ़ाइल का लिंक दिया गया है। फाइल जो है इस नेम से मिलेगा आपको। तुरंत फाइल को डाउनलोड कर लें। तो करना, परेशान हो गए हम लोग। थैंक यू बाद में बोल देना। तो MX प्लेयर के चेक कर लो कि अपडेटेड वर्जन तो है। उसके बाद MX प्लेयर में आ जाओ, प्रोफाइल पे क्लिक करो। वो आपको राइट साइड स्क्रीन के टॉप पर मिलेगा। सेटिंग के ऑप्शन में क्लिक करके इंटर हो जाओ। ऊपर से 3rd नंबर पे डिकोडर का ऑप्शन मिलेगा, उस पर टैप करो। पूरा स्क्रॉल करने के बाद जनरल कैटेगरी का ऑप्शन है, उसमें भी 2 ऑप्शन आपको मिलेगा। कस्टम कोडेक वाले ऑप्शन पे टैप करके इंटर हो जाओ। mx-aio.zip नेम का फाइल मिलेगा, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड लिंक प्रोवाइड कर दी। तो इस फाइल पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये लिखा आएगा, जस्ट ओके पे क्लिक करना है। फिर वापस से आपको ये MX प्लेयर पे ले आएगा। तब 100% गारंटी है कि आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा। सोल्यूशन नंबर 4, क्लियर ऐप कैच। MX प्लेयर ऐप का कैच भी साउंड इश्यू का कारण होता है। सेटिंग में जाकर ऐप सेक्शन में जाएं और क्लियर कैच ऑप्शन को यूज़ करें। सोल्यूशन नंबर 5, री इंस्टॉल MX प्लेयर। अगर कोई भी ऊपर के स्टेप्स काम नहीं करते हैं तो आप MX प्लेयर को अनइंस्टॉल करें। करने के बाद दोबारा से इंस्टॉल कर सकते हैं। इससे होता क्या है कि कभी कभी ऐप में आए ग्लिचेस या करप्ट फाइल ठीक हो जाते हैं। सो दोस्तों, ये थे कुछ सिंपल टिप्स एंड सोल्यूशन कह सकते हो MX प्लेयर में साउंड इश्यू को फिक्स करने के लिए। अगर आपके पास और भी टिप्स हैं या आपका कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। मिलते हैं अगली वीडियो में।